भैया आपको पता है चोरियां कितनी होने लगी हैं? हाँ तो अब ये वाला वॉलेट रखना बंद करो। तो पैसे किस में रखूं? मैं लाता हूँ ना आपके लिए वॉलेट। ओके भैया भैया ये लो, कुकर में 10 रुपए डालूं, इसमें लॉक भी है। नेक्स्ट ये भैया ये लो, इसमें डालो कोई नहीं चुराएगा। मम्मा जा रहा हूँ। ये भैया ये लो, दही है इसमें। भैया दही तो नहीं है, मैंने भी अपने पैसे इसमें सेव किए हुए हैं। वाह, लोगों को लगेगा इसमें तो दही है लेकिन इसमें तो पैसे हैं। नेक्स्ट भैया इसमें डाल लो, ये डब्बा छोटा नहीं है तो इसमें डाल लो, ये भी छोटा नहीं है तो इसमें डाल लो। ओए मुझे कोई वॉलेट नहीं चाहिए भाई, अरे रख लो, चोरी नहीं होंगे। मैं कवर के पीछे ही रख लूंगा, तू जा। अरे अब तो पैसे के साथ फोन भी जाएगा, लेकिन मुझे क्या।